हाँ जी जनाब, क्या हाल है जी? ठीक है, सब खैरियत से। तो हिस्किल ऑटो में खुश आमदीद। तो बस अगर आपने हमें फॉलो नहीं किया, फॉलो कर लीजिए और आपने इस वीडियो को स्किप नहीं करना, ज़रूर एंड तक देखना है गाइस। जैसे मेरे हाथ में देख रहे हैं, ये कंप्रेसर है जी, होंडा लाइफ का कंप्रेसर। और गाड़ी जैसे आप वीडियो में देख रहे हैं, गाड़ी हमारे पास है जी टोयोटा विड्स है। इसके एसी का बहुत ज़्यादा इशू बना हुआ था। हम इसमें लगा रहे हैं जी होंडा लाइफ का कंप्रेसर लगा रहे हैं, क्योंकि हमने पहले भी हमने 2 3 गाड़ियों में होंडा लाइफ का कंप्रेसर लगाया गाइस, तो उसका बहुत अच्छा रिजल्ट है। इस दफ़ा भी हम होंडा लाइफ का कंप्रेसर इसमें लगा रहे हैं, ठीक है। इसका बहुत अच्छा रिजल्ट है, आउटस्टैंडिंग कूलिंग होती है गाड़ी की। इन चलने के काबिल ये ज़रूर चलता है, ठीक। और अगर अच्छा काम हो, सबसे पहले कंप्रेसर चेंज करने से पहले आपकी वॉशिंग अच्छी होनी चाहिए। वॉशिंग अच्छी होगी तो आपका कंप्रेसर भी ख़राब नहीं होगा, अच्छी कूलिंग होगी। अपना और अपनी गाड़ियों का ख्याल रखिए। गुड बाय पाकिस्तान, जिंदाबाद।